हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल टारगेट स्टडी जीके में। तो आज ये मेरा दूसरा पार्ट है, जो पहले मैं 1 से 50 तक गया है। तो 26 क्वेश्चन ये है कि ए मॉडेम दैट कैन नॉट बी रिमूव्ड फ्रॉम इट्स पोजीशन इज कॉल्ड। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, फिक्स्ड मॉडेम। व्हाट इज आउटपुट, व्हाट इज आउटपुट। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा व्हाट द प्रोसेस गिव्स टू द यूजर। इसका डी सही आंसर हो जाएगा। तो 28 नंबर क्वेश्चन ये है द यूनिट KIPS इज यूज टू मेजर द स्पीड ऑफ। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, प्रोसेसर। 29 नंबर क्वेश्चन which device can understand डिफरेंस बिटवीन डाटा एंड प्रोग्राम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी माइक्रो प्रोसेसर। उसके बाद 30 नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। दिस पाउडर प्रोटेक्शन डिवाइस इंक्लूड्स ए बैटरी दैट प्रोवाइड्स ए फ्यू मिनट्स ऑफ पावर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, UPS। उसके बाद 31 नंबर क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। एंड डैश कैमरा इज ए पेरिफेरल डिवाइस यूज्ड टू कैप्चर स्टिल इमेज इन ए डिजिटल फॉर्मेट दैट कैन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए नंबर, डिजिटल। तो दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। रिगार्डिंग ए VDU विच स्टेटमेंट इज मोर करेक्ट। इसका सही आंसर हो जाएगा सी, इट इज ए पेरिफेरल डिवाइस। 33 नंबर क्वेश्चन ए डैश कैन मेक इजियर टू प्ले गेम्स। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बी, जॉय स्टिक। 34 नंबर क्वेश्चन विच ऑफ द फॉलोइंग इज द इम्पैक्ट प्रिंटर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, ऑल ऑफ द एबव। चैन प्रिंटर्स, इंकजेट प्रिंटर, लेजर प्रिंटर्स, नन ऑफ दिस। 35 number question, what hardware was used by the initial generation of computers। 35 नंबर का आंसर हो जाएगा करेक्ट आंसर सी वेलबस। 36 नंबर हार्ड डिस्क एंड डिस्केट्स आर। इसका सही आंसर हो जाएगा ए, डायरेक्ट एक्सेस स्टोरेज डिवाइस। डायरेक्ट एक्सेस स्टोरेज पर ये इसका सही आंसर हो जाएगा। हम 37 नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ए हार्डवेयर। इनमें से कौन हार्डवेयर नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। ये हार्डवेयर नहीं है। तो हम 38 नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। विच काइंड ऑफ स्टोरेज कैन बी कैरीड अराउंड। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, फ्लोपी डिस्क। 39 नंबर क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। 39 नंबर क्वेश्चन है ए कैरेक्टरिस्टिक ऑफ कार सिस्टम इज। इसका सही जवाब हो जाएगा करेक्ट आंसर डी, ऑल ऑफ दी। 40 नंबर क्वेश्चन ये बोल रहा है कि मैग्नेटिक टेप इज नॉट practical for application where data must be quickly recalled। biggest step is। इसका सही आंसर हो जाएगा 40 का डी, एन एक्सपेंसिव स्टोरेज मीडियम। ये डी वाला। 41 नंबर क्वेश्चन विच ऑफ द आर नॉर्मली यूज्ड इनिशियलाइज ए कंप्यूटर सिस्टम्स हार्डवेयर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, bootstrap memory। How is power supplied to a low power USB। तो इसका ऑप्शन 4 ऑप्शन है, इनमें करेक्ट आंसर होगा डी, थ्रू द USB केबल।
43 नंबर क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। ए मोडेम दैट डजंट नीड टू बी कनेक्टेड टू ए टेलीफोन लाइन इज द डैश मोडेम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 43 का सी, वायरलेस। उसके बाद 44 नंबर क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। 44 नंबर क्वेश्चन, मेन इलेक्ट्रॉनिक पार्ट ऑफ इन फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर वाज। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, वैक्यूम ट्यूब्स। 45 नंबर क्वेश्चन, हु डेवलप्ड इंटीग्रेटेड चिप। तो इसका सही आंसर हो जाएगा किल्बी। 46 नंबर क्वेश्चन, इन एडिशन टू द बेसिक टाइपिंग कीज डेस्कटॉप एंड notebook computer keyboards include a 46 number question B, answer B, navigation का सही आंसर हो जाएगा। 47 नंबर क्वेश्चन, इन्वेंशन ऑफ द इंटीग्रेटेड सर्किट लेड LED टू द इन्वेंशन ऑफ। 47 नंबर क्वेश्चन आंसर हो जाएगा 46 का सी, माइक्रो प्रोसेसर। 48 नंबर क्वेश्चन क्यों पढ़ेंगे। दी पीस, मतलब पीस मीन टुकड़ा, द पीस ऑफ हार्डवेयर दैट कन्वर्ट्स कंप्यूटर्स डिजिटल सिग्नल दैट कैन ट्रेवल ओवर टेलीफोन लाइन्स इज कॉल्ड ए। 48 नंबर का आंसर हो जाएगा सी मॉडेम। वेयर इज द डिस्क पुट इन ए कंप्यूटर। वेयर इज दिस डिस्क पुट इन ए कंप्यूटर। 49 नंबर को आंसर हो जाएगा इन दिस डिस्क ड्राइव। 40 लास्ट क्वेश्चन एंड 50 क्वेश्चन। 50वां नंबर है क्वेश्चन मेरा, ए डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। तो इसका ये 4 ऑप्शन है, आप देख लें। उसके बाद मुझे कमेंट में इसका उत्तर ज़रूर बताएं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये मेरा दूसरा वीडियो था, तो प्लीज़ सपोर्ट मुझे करें ज़्यादा से ज़्यादा तक। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। लाइक शेयर कमेंट प्लीज़।